भाईजान ये लॉन्ग टेल का 10,000 रुपये का पेयर है। ये वीवर 10,000 रुपये का पेयर है लॉन्ग टेल का। वाइट हाँ ये वाइट कितने का पेयर? अंडा वाला पेयर ही 30,000 रुपये का। यार ये मार्केट में एक ब्रीडर पेयर है इस भाई के पास, और ये देखें अगले किया है पेयर ने। देखें माशाल्लाह बहुत प्यारा पेयर है। प्यारे भाई कितने का पेयर है ये? 20,000 रुपये का पेयर है। रेंज का 1,000 रुपये का पेयर। ये नाज़ में 1,000 रुपये का पेयर है वाइट चीक और ब्लैक चीक का।